हेलो दोस्तों, आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है डाबर का हनी टच कफ सिरप। ये ड्राई और बलगम वाली दोनों खांसी के लिए बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट है। इसको आप 2-2 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम और आधा चम्मच छोटे बच्चों को दे सकते हैं। तो कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आयुर्वेदिक कफ सिरप है, इसको लीजिए और एलर्जिक खांसी से राहत पाइए और वीडियो में ऐसे ही बने रहिए।